ओ सुबह हो गया, चलो हम माटी डालने निकलते हैं। चिड़िया यहाँ पे कुकू कर रहा है, चलो माटी डालते हैं। ओ दिन से माटी डालते हैं, ये बहुत अच्छा बात है। चलो इसे यहाँ रखते हैं, यहाँ है इसमें डालते हैं। ओके हो गया, ये वाला भी हो गया। देखो ओह कुछ है यहाँ पे, चलो देखते हैं चुपके से। क्या है? यहाँ पे तो हाथी आ गया है, चलो भागो यहाँ से। यहाँ पे हेलीकॉप्टर आ गया है। देखो हेलीकॉप्टर उड़ रहा है। ओ नो, यहाँ से भागो, यहाँ पे हाथी आ गया है। ठीक है, बहुत चालाक चला गया और हम अब चलते। चलो हाथी पास में आ रहा है, देखो। लगता है हाथी थोड़ा नाराज है, वो चला रहा है। देखो वो भाग गया, देखो चला गया। चलो अब हम देखते हैं ये लड़की को क्या हुआ। तुम कहीं जाओगे ना? मैं खड़े हो, एक मिनट रुको। चलो मैं देखती हूँ कहाँ पे कोई गाड़ी आ रहा है। चलो वहाँ एक गाड़ी आ रहा है, देखो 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 देखो। वाह, रुको भाई रुको। बुट्टू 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 बुट्टू। अरे रुको भाई, रुको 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 रुको, मुझे भी जाना है, मुझे दुबई जाना है। मुझे ट्रेन मुझे जाना है। मुझे कहीं तो कोई चीज दिखाई नहीं दे रहा। अरे देखो वहाँ पे कोई आ रहा है, वहाँ पे देखो वो कुछ आ रहा है। चलो मैं इसे रुकाती हूँ। अरे रुको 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 भाई, रुको भाई, रुको रुको भाई रुको, मुझे भी जाना है, मुझे भी थोड़ा ले चलो अपने साथ। कहाँ जाओगे? मुझे थोड़ा ट्रेन लाइन पे छोड़ दो। ठीक है बैठो, गुच्चे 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 तुम उतरो। ठीक है मैं उतर जाती हूँ। चलो मैं बैठ जाती हूँ इधर, फिर ये मुझे ले जाएगी। हो गया, चलो। चलो मैडम उतरो, अब पहुंच गए हो। ठीक है मैं उतर गया, चलो जाओ अब। वो चला गया। चलो मैं फ्लाइट पे बैठ जाती हूँ। उड़ रहा है, देखो ये पे चल रहा है फ्लाइट, आसमान पर भी गिरा है। देखो देखो मैं पहुंच गया, मैं जरा उतर जाती हूँ। देखो मैं अब उतर गई हूँ, फ्लाइट पे चला है। देखो मुझे अब कोई लेने आ रहा है, मेरे भाई आ रहे हैं। बैठो, मैं पहुंच गया। ठीक है मैं यहाँ पे बैठ जाती हूँ। चलो मैं खड़ा हो जाऊंगा। चलो इस कार को पहले जाने दो। चलो ये उतरेगा। अरे इतना स्पीड उतर रहा है। चलो मैं उतर ठीक है मैं उतर गया। देखो ये कार जा रहा है, तुम कार में चले जाओ, मैं थोड़ा काम है, मैं बाद में जाऊंगा। ठीक है मैं कार में जाऊंगा। मैं कार में चला रहा हूँ, देखो मैं कार में जा रही हूँ। चलो मैं घर पहुंच गई। वाह मैं घर पहुंच गई, उतरी हूँ। बाय बाय। मैं फिर से घर पहुंच गया। चलो देखते हैं। अरे वो हाथी का क्या हुआ? चलो हम उस हाथी को देखते हैं पहले, वो कहाँ जा रहा है। ठीक है अरे ये भी तो हाथी था। चलो मैं थोड़ा और माटी डाल लेती हूँ, इसके बाद में वो हाथी मुझे नहीं देख पाएगा। हा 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 हा। अरे मेरा ट्रक कहाँ गया? मुझे अभी माटी डालना है। ठीक है कुछ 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 और थोड़ा सा भी, और थोड़ा सा। देखो हो गया। अब हम चलते हैं।
जाके कहाँ निकलेगा माटी, कहाँ माटी डालेगा। चलो यहाँ डालते हैं, क्योंकि यह एरोप्लेन जाने की तो रास्ता ठीक नहीं है, वो यहाँ डालते हैं। चलो फिर हम अपने घर जाते हैं, ठीक है। हमें और भूख लगी, हम खाना खाने जाएगा जब ट्रेन जाएगा। अरे वो पहाड़ से नीचे की अंदर से आ रहा है। ट्रेन बहुत अच्छी सी कर है, इसमें बहुत सारे लोग बैठे हुए हैं। चलो, अरे मेरा ट्रेन आ गया, चलो मैं ट्रेन पर बैठ जाती हूँ। ट्रेन पर मैं बैठूंगा, हो गया। चलो फिर से ट्रेन घूमेगा, फिर चल रहा है ट्रेन। यहाँ पे उतर जा, फिर से उतर गया, वही में तो गिर गई। चलो मैं उतर गया, बाय। ओ यो फिर से बढ़ गया। चलो कोई बात नहीं, ऐसे हो गया, मेरे का काम हो गया। मम्मी आप कैसे हो? मैं बहुत अच्छी हूँ। चलो हम घर चलते हैं। ठीक है मम्मी, चलो हम घर चलते हैं, टैक्सी पर चलते हैं। चलो मैं अभी घर पहुंच गई हूँ। तो दोस्तों हम वीडियो यहीं पे रखते हैं। हमारे वीडियो का सारा हम खाना खिलौना सब तो मैंने दिखा